मुझे हेलो पहले से गाइस, पता था ये वीडियो को लड़का लास्ट सबको जरूर गलत साबित देखें। कर ही देगा, क्योंकि इस देखिए यह दुनिया बंदा में कितना टैलेंटेड टैलेंटेड लोगों की होता कोई है। कमी नहीं है। दरअसल दोस्तों, ये लड़का यह बचपन से लड़का ही अपने चेस खेलने में टैलेंट को माहिर चेस होता है, का लेकिन इनके पास पैसा ना मास्टर होने के बनाता कारण है। लड़का किसी भी चेस के कंपटीशन में भाग नहीं ले पाता। लड़का देखिएगा बचपन वीडियो से ही को आर लास्ट तक। प्रज्ञानंद जी का बहुत बड़ा फैन होता है, इसलिए यह ये बंदा लड़का का उनके जैसा बहुत ही ज्यादा चेस बोर्ड टैलेंटेड खरीदने के होता बारे है। में वह सोचता है और चेस अपने बना रहा पापा के होता साथ है। आर प्रज्ञानंद जैसा खेलने वाला चेस बोर्ड खरीदने के लिए बाजार जाता है और चेस एक दुकान बोर्ड में जाकर वैसा ही चेस बोर्ड देने को बोलते हैं। फिर दुकानदार चेस बोर्ड काफी निकाल कर अच्छे से देता है चेस और फिर बोर्ड बनाया जा दुकानदार रहा है चेस बोर्ड का दोस्तों। प्राइस बहुत ज्यादा बताता है, जिसे सुनने कर वाह, इसके पापा चेस बोर्ड लेने से मना कर देते हैं, क्योंकि उनके पास दिल की उतने पैसे सहायता नहीं से होते बनाया हैं। जा जिसे रहा सुनकर है। दुकानदार गुस्से में इसके पापा को बोलने लग जाता है, अगर खरीदने की हैसियत नहीं है काफी तो बड़ी स्मूथ दुकान में तरीके क्यों से आते, तुम लोगों को फुटपाथ पर उसको सामान डिजाइन खरीदना दिया चाहिए। जा फिर रहा दोनों है। लोग परेशान होकर घर आते हैं। अपने पापा के इस बेइज्जती का बदला लेने के लिए लड़का खुद से एक चेस बोर्ड बनाने हेलो लगता है, जिसे दोस्तों, अगर देखने के आप इस बाद चैनल चेस में नए मास्टर हो के तो भी चैनल होश को उड़ने वाले। सब्सक्राइब उसे कर दो देखने से पहले आप और लोग के अपने सामने दोस्तों के एक तरफ पास शेयर रसगुल्ले जरूर और करो। दूसरी तरफ बर्गर रखा हो। तो आप किसे खाना चाहोगे? रसगुल्ले खाने वाले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को थैंक्स फॉर सब्सक्राइब वॉचिंग करेंगे दिस और बाकी वीडियो। लोग कमेंट लास्ट में लाइक देख लो कमेंट में लड़के ने जरूर कुछ कितना लिखना गजब का दोस्तों। वर्ल्ड क्लास चेस बोर्ड